घरेलू नुस्खे खांसी तुलसी अदरक का काढ़ा सामग्री एक 8 से 10 तुलसी के पत्ते दो। एक छोटा टुकड़ा अदरक कद्दूकस किया हुआ। 3 एक चम्मच शहद। चौथी 1 कप पानी बनाने की विधि। एक पानी को एक बर्तन में उबालें। 2 उसमें तुलसी के पत्ते और अदरक डालें। तो 5 से 7 मिनट तक धीमी आंच पर उबालें। 4 छान कर इसमें शहद मिलाएं और गुनगुना पिएं। फायदे। एक गले की खराश को कम करता है। 2 सूखी और बलगम वाली खांसी में फायदेमंद। तो रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है।